Assalamualaikum. How are you all, my students? I hope that you all are fine. Okay, so I'm here again with you with some work for you. Okay, so first of all, take out your phonics verb book and then open page number 28 and 29 and then have a look what we are going to do today. So first open page number 28. And then we have here page number 28. Okay, here there are some pictures and some words. So hum sabse pehle kya karte hain? We have to read the icons first. So the first icon is read and then write. So first of all, write down the date. So over here, write down today's date. Okay, now move to the page. Oh, kya aapko yahan par ek badi si hen nazar aa rahi hai? Here is a picture of a hen. Aur hen ke andar kuch words likhe hue hain. Aur jo ke hain N words. Kaun se words? N words. Aur ye words to humne pehle bhi padhe hue hain. So, let's read with me. So, the first is den. Then, the next is men, men. Next is hen, hen. And after hen, we have pen, pen. Very good. And after pen, we have yen, yen. And the last word is 10, 10. Very good. यहाँ पर तो हमने कुछ words पढ़ लिए हैं. Now move to the next part. यहाँ पर नीचे आप देखिए, यहाँ पर भी कुछ pictures हैं और कुछ words भी हैं यहाँ पर. But मुझे यहाँ पर words के साथ कुछ missing alphabet sounds लग रहे हैं. तो let's see first picture. हम पहले picture देख लेते हैं. So the first picture we have is of, tell me what it is. Very good. It's a picture of yen. And what is yen? ये तो एक currency है. ठीक है. तो यहाँ पर क्या yen word complete है? यहाँ पर तो मुझे कुछ missing लग रहा है. और वो है beginning sound. So tell me what is the beginning sound of yen? It's yeah, very good. So what you have to write in the blank? यहाँ पर जो आपको blank given है, आपने यहाँ पे yeah लिख लेना है. ठीक है बच्चों? Now move to the next picture और मुझे जल्दी से बताइए कि next picture में क्या है? Very good. It's a hen. ये hen की picture है. और मुझे ये बताइए कि hen की beginning sound क्या होती है? It's h. Very good. Hen. Okay. So write it down over here. और जब हम को n के साथ पढ़ेंगे तो it will be hen. So यहाँ पर कुछ और pictures हैं और वो आपने खुद से देखनी है, फिर आपने beginning sound देखनी है इसकी कौन सी है और आपने ये rest blanks आपने खुद से complete कर लेनी है. Now what you are going to do? You have to move to the next page, which is page number 29, and first read the icons. The first is read and then write. And what you have to do first, write down the date. Okay, so the first one, aap pehle dekhe, yahan par ek box hai aur yahan pe kuch words likhe hue hain. और आज आपको पता है हमें क्या करना है? हमें यहाँ पर rhyming words लिखने हैं. यहाँ पर आपको blank given है, यहाँ पर आपको rhyming words लिखने हैं और आपके लिए एक example भी मौजूद है यहाँ पर. So look at the first one. First पे हमें क्या words दिए हुए हैं? Let's read with me. Yen, rob, pen. Yen, rob, pen. I think इसमें rhyming words मुझे लग रहे हैं yen, pen.
येन पेन। और यहाँ पर ब्लैंक में भी हमें यही दो वर्ड्स लिखे हुए हैं, सो व्हाट यू हैव टू डू फर्स्ट, यू हैव टू ट्रेस दीज वर्ड्स। आपने पहले क्या करना है, पेंसिल से इन वर्ड्स पे ट्रेसिंग कर लेनी है। ओके, नाउ मूव टू द नेक्स्ट, एंड नेक्स्ट हमारे पास हैं वर्ड्स गट, टेन, डेन, टेन, डेन, टेन, डेन। आई थिंक, मुझे लग रहा है कि ये दोनों राइमिंग वर्ड्स हैं, एंड येस दे बोथ आर राइमिंग वर्ड्स। तो आपने क्या करना है, जल्दी से टेन और डेन यहाँ पर जो ब्लैंक गिवन है वहाँ पर आपने लिख लेना है। ओके, एंड द लास्ट इज मैन, टिप, हैन। और आपने यहाँ पर देखना है कि इनमें से कौन से दो राइमिंग वर्ड्स हैं और आपने वो जल्दी से ब्लैंक के अंदर लिख लेना है। ठीक है बच्चों, नाउ मूव टू द नेक्स्ट। यहाँ पर हमें कुछ स्टोरी गिवन है और ये तो मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी लग रही है क्योंकि इसके साथ कुछ पिक्चर्स भी गिवन है। सो हम जल्दी से अपनी स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स रीड विथ मी। अली एंड अहमद आर, नाउ टेल मी ये कौन सी पिक्चर है। येस दिस इज मैन। सो वॉट यू हैव टू डू, यहाँ पर आपको ब्लैंक गिवन है वहाँ पर आपने क्या लिख लेना है, मैन लिख लेना है। ठीक है बच्चों, नाउ मूव टू द नेक्स्ट। और आगे लिखा हुआ है दे राइट विथ आ, और ये किसकी पिक्चर है आगे, पेन की। वेरी गुड, तो आपने क्या करना है, यहाँ ब्लैंक में आपने पेन लिख लेना है और आपको इस पिस की स्पेलिंग आती है। ओके, नाउ मूव टू द नेक्स्ट। दे लाइक द नंबर, कौन सा नंबर है ये, वेरी गुड, इट्स 10। सो व्हाट यू हैव टू डू, राइट डाउन 10 इन द ब्लैंक। नाउ नेक्स्ट इज अहमद हैज अ, क्या है ये पिक्चर में, वेरी गुड, इट्स अ हैन। सो आपने क्या करना है, यहाँ पर ब्लैंक में हैन लिख लेना है। ठीक है, नाउ द लास्ट इज ही found it in a, और ये क्या है पिक्चर में, very good, it's a den। और आपने यहाँ ब्लैंक में den लिख लेना है। very good, अब तो ये स्टोरी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम जल्दी से इसको एक दफ़ा रीड आउट कर लेते हैं। सो लेट्स रीड विद मी। अली एंड अहमद आर men, they write with a pen, they like the number 10, Ahmed has a hen, he found it in a den। वाओ, हमारी स्टोरी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। वेरी गुड, अब आपने क्या करना है, जल्दी से इन दोनों पेजेस पे राइटिंग करनी है और आपने बहुत इन्जॉय करके ये काम करना है क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग काम है। ठीक है बच्चों, तो कल मिस दोबारा आएंगी और कुछ न्यू वर्किंग लेकर आएंगी। ठीक है बच्चों, टिल देन अल्लाह हाफिज़।